हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक बाइक आई है। इसका इंजन का देखो यह काम करा। ये देखिए एक पूरा इंजन का गियर बॉक्स। ये देखिए ये रही बाइक। इसका पूरा इंजन का काम करा है हमने। अभी आपको इसका वाल का काम दिखाते। देखिए इसका दूसरा चैम्बर। ये देखिए इसका सारा क्लच का सामान है। ये देखिए दोस्तों इसका पूरा ये मैग्नेट की साइड का है। ये देखिए इसकी एक कॉइल है, ये इसका मैग्नेट है, ये वहाँ हेड का पूरा सामान है। पूरा अच्छे से आपको दिखाएंगे फिटिंग। इसकी दोस्तों क्रैंक खटक गई थी, तो इसकी क्रैंक उस्ताद जी अभी ठीक करवाने गए हैं, भरवाने गए हैं। फिर हम लोग आपको आगे का प्रोसेस दिखाएंगे हमने किस तरीके से इंजन का रिसाइकल किया और इंजन वापस से न्यू कंडीशन बनाया। ये देख सकते हैं आप इंजन। ये रहा देखिए इंजन।